पता नहीं कहां से हम लोगों के दिमाग में भर दिया गया है कि ये गोरा रंग जो है वो श्रेष्ठता का प्रतीक है, जबकि हमारे जितने भी भगवान हैं वो काले हैं, नीले हैं या सावले हैं। भगवान राम, भगवान विष्णु, भगवान शंकर, भगवान कृष्ण, यहाँ तक कि रामचरितमानस में भी जब सीता माता स्वयंवर से पहले जाती हैं देवी की आराधना करने, तो रामचरितमानस में क्या लिखा है, देवी जी उनको क्या वर देती है, मनुजा ही राच ही मिल ही सोवर सहज सुंदर सावरो। गोरो तो नहीं बोला ना। अब पता नहीं कैसे जिन लोगों ने ये गोरा बनाने की क्रीमें निकाल दी है ना, उन्होंने हमारे दिमाग